हेलो गाइस, स्वागत है आप सभी का अपने और एक नए वीडियो में। आज के वीडियो में मैं आपको दिखाऊंगा जो डीवीआर में अपने को बीप साउंड कुछ इस टाइप से सुनाई देती है, उसको ऑफ कैसे किया जाता है। सबसे पहले अपन जानेंगे कि ये साउंड क्यों आती है। जब अपना हार्ड डिस्क इशू रहता है तब कुछ इस टाइप के साउंड आती है। हार्ड डिस्क अडाप्टर वगैरह कुछ इशू रहता है तो अपने को आवाज़ आती है। तो उसको ऑफ करने का कुछ सिंपल सा टिप्स दिखाऊंगा मैं आपको। सबसे पहले हमें आ जाना है मेन मेन्यू के ऊपर। मेन मेन्यू में आने के बाद हमें सीधा चले जाना इवेंट्स के ऑप्शन के ऊपर। इवेंट्स में जाने के बाद हमें यहाँ पर एक फर्स्ट सेकंड थर्ड फोर्थ ऑप्शन पे कुछ दिखेगा। अब नॉर्मल बोल का ऑप्शन दिखेगा, उसके ऊपर क्लिक करना सिंपल से। क्लिक करने के बाद हमें यहाँ पर देखेंगे कुछ नोट डिस्क बोल कर ऑप्शन। नोट डिस्क के नीचे दिखेगा अपने को एक अनेबल का ऑप्शन, उसको अपने को सिंपली ऑफ कर देना है। ऑफ करने के बाद हमें सीधा जाके यहाँ पे अप्लाई करके इसको सेव कर देना है। सेव करने के बाद आप चेक कर सकते हो अभी अपने को बीप साउंड सुनाई नहीं देंगी। थैंक यू गाइस वीडियो को देखने के लिए।